तो दोस्तों ये है होंडा शाइन बाइक और आज हम आपको बताने वाले हैं इस बाइक के चैन के बारे में। चैन की जो समस्या होती है, चैन बार बार आवाज़ करता है। हम कितना भी टाइट करते हैं, वॉश करते हैं, फिर भी चैन की आवाज़ ख़त्म नहीं होती है। इससे कस्टमर परेशान हो जाते हैं। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, हमें चैन को एडजस्ट करना चाहिए या फिर चैन को रिप्लेस करना चाहिए। ठीक है, तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। अगर मेरे चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो दोस्तों इसके लिए मैंने चेक किया, जब मैं बाइक को चलाकर देखा तो आवाज़ कर रहा था चैन। फिर मैं चैन को एडजस्ट किया तो इसमें हमने 2 कंप्लेन देखा। एडजस्ट करने के बाद फिर भी चैन की आवाज़ ख़त्म नहीं हुई। तो मैंने जिसका चैन कवर खोला और मैंने जब चेक किया, पूरे सॉकेट को, सेट को चेक किया, तो फिर मैंने इसमें 2 कंप्लेन देखा। तो यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कि इसका जो स्पॉकेट है, पीछे वाला जो स्पॉकेट है वो थोड़ा लहक मारता है, टाल जैसा लगता है। और चैन जो है चैन भी लहक मारता है, बबलिंग होती है चैन। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चलिए पहले हमको दिखा दे रहे हैं कि ये सही है या गलत है। मैं जो आपको कहना चाह रहा हूँ ये गलत है या सही है। मैं बाइक को स्टार्ट करके गियर में लगा के आपको दिखाऊंगा कि चैन कितना लहक मारता है। मैं एक्सीलेटर भी बराबर रखूँगा, ठीक है, और आपको स्पॉकेट भी दिखाऊँगा कि स्पॉकेट लहक मारता है या नहीं। तो यहाँ देख सकते हैं कि जब मैं गियर में लगा के एक्सीलेटर दे रहा हूँ, एक्सीलेटर मेरा बराबर है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं कि आगे पीछे मैं एक्सीलेटर कर रहा हूँ। मुट्ठी बिल्कुल मैं बराबर पकड़ के रखा हूँ। और चैन जो है, चैन बिल्कुल बम्बलिंग हो रहा है, ऊपर नीचे हो रहा है। तो इसी प्रकार जब हम चैन को टाइट करते हैं तो क्या होता है, कहीं पे टाइट हो जाती है और कहीं पे लूज हो जाती है। तो जहाँ पे लूज होता है उसी जगह आवाज़ करता है। और ऊपर भी देख सकते हैं कि ऊपर भी लहक मारता है बहुत ज़्यादा। मैं आपको स्टिक के ज़रिए से, एक एक्सल के ज़रिए से मैं आपको दिखाता हूँ कि कितना ये लहक मार रहा है इसका स्पॉकेट। ये होंडा बाइक में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है दोस्तों। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि चैन किस तरीके से झटके मारती है, झटके मार मार कर चल रही है। और साथ में यहाँ आप स्पॉकेट देख सकते हैं कि इसका जो स्पॉकेट है, पीछे वाला जो स्पॉकेट है वो बिल्कुल टाल है, वो लहक जैसा मारता है। और इसी लहक की वजह से, इसी टाल की वजह से चैन मेरा बराबर नहीं चल पाता है। तो ऐसे में हमें क्या करना चाहिए, हम आगे बताएंगे आपको। तो बिल्कुल आप गौर करें दोस्तों। हम इसमें 2 काम कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो जहाँ पे लैग मारता है, जिस तरीके से हम रिम का टाल मारते हैं, उसी प्रकार आप इसको भी टाल मार सकते हैं किसी सुम्बी या थोड़ी से। उसको जहाँ पे आपको लगे कि यहाँ पे टेढ़ा है तो उसको सीधा कर सकते हैं, या फिर आप पूरा कंप्लीट आपको नया डालना होगा। जबकि इसका जो चैन स्पॉकेट है, दांतियाँ भी सही है, चैन भी सही है, हर तरीके से अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि बिल्कुल इसमें कुछ हुआ ही नहीं अभी तक। और ऐसे में इस तरह की समस्या जब आती है तो हमें पूरा कंप्लीट ही चेंज करना होता है। तो दोस्तों इस तरीके से कभी भी कंप्लेन अगर आ जाती है तो आपको पूरा सेट चेंज करना होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि इसका स्पॉकेट और इसका जो स्पॉकेट है बिल्कुल सही है। तो आशा करते हैं वीडियो से फ़ायदा हो। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें।